अगले कॉलर जुड़े हैं, बात कर लेते हैं। जी स्वागत है आपका। जी मैडम नमस्ते। जी नमस्कार, क्या नाम है जी, आपका? मेरा नाम है मैडम संतानु सिन्हा। ठीक है, सवाल आपका। मैडम मेरे को खांसी आता है मैडम, मैं इलाज कर रहा हूँ लेकिन मेरा इलाज मैडम सही काम नहीं कर रहा है मैडम, पूरा छाता को दबाता है। कब से खांसी है? मेरे को मैडम 15-20 दिन में होता है उसी और फिर छोड़ता है। रात को आता है 2 बजे रात को और पूरा छाता को एकदम दबाता है, एकदम ऊपर तक आता है मैडम। ठीक ठीक है सद्दाम सिंह जी, अगर आप सिगरेट पीते हैं तो कम तो कर सकते हैं, अगर छोड़ नहीं सकते तो, और नहीं पीते तो कोई बात नहीं, अंदाजे से कह रहा हूँ। और पीपलें लें अपने किचन से, पीपलें आती हैं, आपको नहीं पता होगा तो आपके घर में जो फीमेल्स हैं उनसे पूछना, गरम मसालों पीपलें क्या होती हैं। आधी पीपल रोज़ाना चबा के खाएँ और गर्म पानी पिए 5 बार। ये अमल करेंगे तो आपको बहुत आसानी से फ़ायदा मुमकिन है। ऐसे ही हकीम साहब के तजर्बे का फ़ायदा उठाने के लिए हमारे चैनल हकीम सुलेमान खान को सब्सक्राइब करें और बेल बटन को दबाना ना भूलें, ताकि हकीम साहब के घरेलू नुस्खों से ज़्यादा आप फ़ायदा उठा सकें।